हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक। मैं राकेश कुमार फार्मासिस्ट में आज आप लोगों के सामने लेके आया हूँ। आपके सामने दिख रहा होगा बेनिड्रिल। इस सिरप के विषय में आज डिटेल बात करने वाला हूँ। इसके क्या यूजेस हैं, क्या साइड इफेक्ट है, क्या कंपोजिशन मिलकर बनाया गया, इसको यूज करने के तरीके क्या है, किन किन कंडीशनों में आप यूज कर सकते हैं, कितने ढक्कन आपको लेना है, सुबह शाम लेना है, कैसे लेना है, सब कुछ डिटेल बात करने वाला हूँ फ्रेंड। तो सबसे पहले इसकी अगर हम एमआरपी की बात कर ले, जो 150 ml का आता है इसकी 129 रुपये एमआरपी होती है, और जो 50 ml का आता है ये छोटा वाला, इसकी एमआरपी जो 66 रुपये आती है। तो इस तरीके से आपको छोटे बड़े करके आसानी से मिल जाएगा किसी भी मार्केट में। तो फ्रेंड आइए अब इसके कंपोजिशन और यूज की डिटेल बात करते हैं। तो फ्रेंड इसमें सबसे पहले बता दें क्या क्या मिल के बनाया गया। डाइफेनहाइड्रामीन हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट एंड इथेनॉल, ये चीज़ें मिल के बनाई गई है। जो 4-5 चीज़ें मिल के प्रिपेयर किया गया है सिर्फ। अब ये फ्रेंड इस पर जो रिटर्न है उसको भी बात कर लेते। क्या लिखा है इसमें, कफ कोल्ड एंड श्योर थ्रोट, मतलब खांसी के लिए और सर्दी और गले में खराश में बहुत ही अच्छा बेनिफिशियल इफेक्ट देता है, जो कि ये यूज खुद ही अपने आप बता रहा है। अब फ्रेंड इसकी हम थोड़ा सा डिटेल में यूज़ की बात करते हैं आखिरकार, और डिटेल में यूज़ क्या क्या हो सकते हैं। तो क्या करता है, रिलीव करता है सिम्टम, जैसे रनिंग नोज, अगर आपका नाक बह रहा है उसके साथ अगर कोई आपको प्रॉब्लम खांसी वगैरह आ रही है तो उसमें यूज कर सकते हैं। और फिर जैसे स्टफी नोज, आपका नाक जाम है या फिर स्नीजिंग छींक आ रही है, या फिर आपके आंख में पानी पानी जैसा दिख रहा है और उसके कारण अगर आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, खांसी आ रही है, तो फ्रेंड उसमें आसानी से आप इसको दे सकते हैं। बहुत ही अच्छा बेनिफिशियल इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा, बहुत ही फास्ट रिलीफ देखने को मिल जाएगा। और फ्रेंड क्या है, कफ फॉर्मेशन पर बेस्ड है। ऐसा नहीं है कि ड्राई कफ सिरप है, सूखी खांसी में आप इसको यूज नहीं कर सकते। सूखी खांसी में आपको बेनिफिशियल इफेक्ट नहीं देगा। या आपको अगर कुछ स्पूटम बलगम के साथ कुछ ऐसे बाहर निकल रहा है तो फ्रेंड इसको ऐसे कंडीशन में आसानी से यूज कर सकते हैं। अब आइए हम इसकी डोज की बात कर लेते हैं, कितना देना चाहिए, किसको कितना देना चाहिए। तो अगर आपका बच्चा 2 ईयर से नीचे है तो उसको आप नाट यूज करने के लिए नहीं बनाया गया, उसको यूज ना करें। और 2 से अगर 5 ईयर का है तो इसको हाफ टेस्पून, आधा ढक्कन 4 घंटे के अंतराल में हाफ टेस्पून आसानी से आप दे सकते हैं। और 6 से 12 ईयर का कोई बच्चा है तो 1 टेस्पून फुल करके 1 टेस्पून 5 ml 4-4 घंटे के अंतराल में इसको दे सकते हैं। अगर 12 ईयर से कोई ऊपर है या एडल्ट है तो 2 ढक्कन 2 टेस्पून फुल करके 10 ml का आप आसानी से 4 घंटे के अंतराल में दे सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा बेनिफिशियल इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा इस सिरप लेने से। अब फ्रेंड एक बात और बता दें कि इसको 24 घंटे के अंदर 12 टेस्पून या उससे अधिक देने की कोशिश ना करें, क्योंकि उससे हार्मफुल इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। इसीलिए उससे कम ही देने के लिए कोशिश करें। कोई भी महिला अगर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी में है या बच्चों को मिल्क फीड करा रहे हैं तो अपने से कोई मेडिसिन ना लें, उसको नॉट रिकमेंडेड है, यूज ना करें। कोई मेडिसिन लेने पर किसी डॉक्टर या फिजिशियन संपर्क जरूर करें, तभी यूज करें, क्योंकि हो सकता है उसके साइड इफेक्ट आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाए। तो फ्रेंड अब आइए इसकी हम साइड इफेक्ट की बात करते हैं कि किन किन कंडीशनों में साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है। तो ड्राउजीनेस हो सकता है, डिजीनेस, चक्कर थोड़ा बता सकते हैं, या कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, या फिर आपका पेट खराब हो सकता है, स्टमक अपसेट हो सकता है, आपकी आंखें धुंधली दिखना देख सकती हैं, आपके माउथ सूखा लग सकता है, नोज सूखा हो सकता है, और ऐसे में भी ऐसे कंडीशन हो सकता है अगर हो सके। तो ऐसे कंडीशन में वैसे नॉर्मल है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है कि ज़्यादा देखने को मिल रहा है, तुरंत इसको स्टॉप करने काम करें, डॉक्टर फिजिशियन संपर्क करने काम करें, तभी इसको यूज करें। तो फ्रेंड एक ऐसा रहा वीडियो, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। इससे रिलेटेड कुछ भी चीज़ें आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, आपको जवाब जरूर दिया जाएगा। सो थैंक यू फ्रेंड, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। प्लीज लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना भूलें, सब्सक्राइब करना भूलें, दूसरे के पास जरूर शेयर करता है कि उसको भी इसके विषय में डिटेल पता हो सके, तभी यूज करें। तो फ्रेंड और आप हमारा वीडियो देखते रहे और नाले लेते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।